आप भी मेरी तरह धनिया को 1 महीने तक फ्रेश रख सकते हैं। खुशबू भी बनी रहेगी और टेस्ट भी बना रहेगा। बगैर किसी हरे धनिये की पत्ती के ना कोई भी रेसिपी अच्छी नहीं लगती। मुझे तो बहुत ही पसंद है। जितना मेरी माँ ने मुझे खिलाया है ना, बस मैं भी अपने बच्चों को उतना ही खिलाना चाहती हूँ, पर नहीं खाते। क्या करें, आजकल के बच्चे ना ऐसे पत्तियाँ निकाल निकाल के रख देते हैं। तो मैंने जैसे जैसे वीडियो में बताया ना, आपको बिल्कुल वैसे ही रखना है। कॉटन का कपड़ा लेना है, लेने के बाद उसे गीला करना है, अच्छे से कस के निचोड़ लेना है। उसके बाद उसे बिछा के उसके ऊपर हरा धनिया रख के उसको चारों तरफ से फोल्ड कर देना है। फोल्ड करने के बाद उसी डिब्बे में इसे डाल कर रखूँगी। मैंने इसे 15 दिन तक रखा हुआ था। आपने देखा कितना हरा था ये। ऐसे ही 15 दिन और निकल जाएंगे, ये बिल्कुल हरा रहेगा। आपको रेसिपी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना।